हाय फ्रेंड्स, आज मैं जा रहा हूँ अपनी गाड़ी की थर्ड सर्विस कराने। और मेरी गाड़ी अप्रॉक्सीमेटली 18,890 किलोमीटर्स चल चुकी है। और ये जो है थर्ड सर्विस है, 1 साल इसका हो गया पूरा जब मैंने इसकी सेकंड सर्विस कराई थी। तो जो थर्ड सर्विस है वो 1 साल तक या 20,000 जो भी पहले आ जाए आपको करानी है। और ये गाड़ी आपको पता ही है कि मैं जब लद्दाख और स्पीति लास्ट टाइम गया था तब 10,000 के आसपास थी, तो स्पीति से पहले मैंने सर्विस कराई थी और अब मैं अभी कराने वाला हूँ। और आपको सारी डिटेल्स दूंगा। और आज जो मैं एक नए सर्विस सेंटर पे जा रहा हूँ जो कि कॉन्सेप्ट का नया खुला है ग्रेटर नोएडा में, तो वहाँ का एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा, टोटल कॉस्ट कितनी आई है वो बताऊंगा। और अभी जो गाड़ी में मेरे एक प्रॉब्लम आई है वो जब मैं लद्दाख गया था, तो आपको पता है लद्दाख में गया था तो वहाँ पे मेरी 15,000 किलोमीटर कार चल गई थी। तो पीछे का जो टायर है, रियर लेफ्ट का जो टायर है, वहाँ से कट कट की आवाज़ आती है। ठीक है, तो मैं आपको ज़रा आवाज़ का सैंपल सुनाता हूँ वो। तो ये जो आवाज़ आपने सुनी है ये मेरी तब से ही आ रही है जब से मैं लद्दाख गया था। ठीक है, तो ऐसा सच कोई प्रॉब्लम नहीं थी इस आवाज़ से, तो मैंने कोई सर्विस वगैरह पे लेके नहीं गया इसको। और अब मैंने कहा कि अब सर्विस करा ही रहा हूँ तो अब मैं दिखा देता हूँ। इसके अलावा इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। बाकी आपने लद्दाख की मेरी सीरीज़ देखी होगी, नहीं देखी तो मैं बता देता हूँ। लद्दाख में जब मैं गाड़ी लेके गया था तो गाड़ी तो बहुत मज़े से चली, एक खरोंच तक नहीं आई गाड़ी में। बहुत टफेस्ट से टफेस्ट रास्तों पे गए थे हम लोग। सिर्फ इसके टायर्स जो थे वो डैमेज हुए थे, 6-7 कट लगे थे टायर्स में, जिसको ठीक कराते कराते मुझे 1 महीना लग गया था। और वहाँ पे भी मैंने बहुत स्ट्रगल करके गाड़ी चलाई। इन्फ्लेटर मैंने रखा हुआ था, इन्फ्लेटर के चक्कर में मैं हवा डलवा डलवा के गाड़ी मैंने जैसे तैसे चलाई और अपना लद्दाख से बाहर निकला। फिर टायर बीच में 2-3 बार आपने देखा होगा मैंने ठीक भी कराया। उसमें से एक टायर वाला जो था उसने गाड़ी का टायर ख़राब भी करा, डैमेज भी करने की कोशिश करी। तो ये सब चीज़ें मैंने झेली। तो फाइनली मैं ये बता रहा हूँ कि गाड़ी इतनी रोबस्ट है, ये इतनी रोबस्ट है, ऑलमोस्ट ये ट्रक है बिल्कुल। तो इसको आप कहीं भी ले जाओ, कैसे भी चलाओ, लीस्ट मतलब आपको बॉदर करेगी। मैं मतलब कोई प्रॉब्लम ऑलमोस्ट ना के बराबर ही रहेगी इसमें। ठीक है, तो अभी मैं सर्विस कराता हूँ तो ये वाली प्रॉब्लम बस उनको बताऊंगा, इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नहीं है। 20,000 ऑलमोस्ट गाड़ी टच कर चुकी है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इस गाड़ी में। गाड़ी अगर आप ठीक से चलाओगे, लाइट फुट रखोगे, आपको एवरेज भी अच्छी देगी गाड़ी। एवरेज जो मैंने कल ही कैलकुलेट करी है, कल ही मैंने टैंक फुल कराया है, और इसकी एवरेज जो आई है 8.9 की आई है, वो भी दिल्ली जैसे शहर में वीकेंड्स पे मैंने चलाई है गाड़ी। और 8.9 की एवरेज आई है इसमें। MID में दिखाया है 8.9, और जो एक्चुअल टैंक टू टैंक आई है 8.8 आई है। तो मैं ये कहने का मेरा मतलब ये है कि गाड़ी जो है आप लाइट फुट चलाओगे आपको अच्छी खासी एवरेज देगी, 8.5 की मान के चलो। और हाईवे पे आपको 11.5, 12, 13 तक की दे देगी। वो डिपेंड करता है किस कंडीशन पे आप कैसे ट्रैफिक पे चलाते हो। तो मैं तो गाड़ी से देखो 2 साल हो गए हैं, बहुत सेटिस्फाइड हूँ। और जितनी बार भी इस गाड़ी को चलाता हूँ इंजॉय करता हूँ। इवन अभी मैं सर्विस कराने जा रहा हूँ गाड़ी, यहाँ पे भी मैं मज़ा ले रहा हूँ गाड़ी चलाने का। तो फ्रेंड्स आपको पता ही है, जो फर्स्ट सर्विस मैंने कराई थी उसमें कॉस्ट आई थी, मैंने 0 रुपीज़ पे किए थे। और सेकंड सर्विस में मुश्किल से 5,000 की सर्विस हुई थी। इस सर्विस में देखते हैं कितना आएगा खर्चा। ऑलमोस्ट मेरे को लग रहा है सेम ही आना चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ खास काम तो है नहीं। और मैंने मैनुअल देखी थी। हमेशा आप मैनुअल को देख के जाओ घर से, मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या क्या होने वाला है काम। और अगर आपको मैनुअल आपने देखी होगी तो कोई भी आप फालतू काम नहीं कराओगे इस पर, क्योंकि सर्विस एडवाइज़र हो सकता है आपको कुछ ऐसी चीज़ें बोले जो अननेसेसरी हो, जो आपको कराने की ज़रूरत ही नहीं है। मेरे कई फ्रेंड्स हैं, इसलिए मैं फीडबैक दे रहा हूँ कि मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जिनका एक का खर्चा 10,000 का भी आया है सेकंड सर्विस का, और एक का 15,000 भी आया है। तो जब उससे मैंने पूछा तो उसमें 80% चीज़ें ऐसी थी जो कि कोई कराओ नहीं कराओ कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। वो मतलब एक फालतू की चीज़ें थी जो उन्होंने करवा दी थी, तो उसको पता नहीं था तो उसने करवा ली। ठीक है, तो आप बेयर मिनिमम जितना आपको लगता है आपको ज़रूरत है गाड़ी को उतना ही कराओ। अदरवाइज़ गाड़ी में काम कराने की तो कोई लिमिट ही नहीं। आप तो लाख रुपए तक का भी आप काम करा सकते हो गाड़ी में। ठीक है, तो ये आपको देखना है कि आपको कितनी ज़रूरत है गाड़ी में काम कराने की। तो अभी मैं देखता हूँ, और नया सर्विस सेंटर है वो भी थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं। सर्विस सेंटर नए वाले में इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि जो पुराना सर्विस सेंटर है इनका, नोएडा जो सेक्टर जो भी है 52 में है, 53 में जो भी है, वहाँ मैं जाता था, वहाँ बहुत रश रहता था। वीकेंड पे तो आप समझ लो कि वहाँ पे एक मेला लगा रहता था। तो मैं वीकडे पे ही जाता था, तो अभी भी वीकडे पे ही जा रहा हूँ। तो ये वाला सर्विस सेंटर नया है, तो मुझे जो कॉल आया था महिंद्रा से, कॉन्सेप्ट से, उन्होंने कहा ये वाला खाली रहता है, नया है अभी, तो ज़्यादा लोगों को पता नहीं है।
तो मैं आपको दिखा दूंगा, अगर आपको सूट करेगा तो आप भी इस वाले सर्विस सेंटर पे जा सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक सिटिंग एरिया है, लाउंज है, तो यहाँ से बैठे बैठे आप अपनी कार देख सकते हैं सर्विस होते हुए। ये सलमान हैं, ये मेरी गाड़ी का आज काम करेंगे। धीरे स्पीड में आती है ना, आई तो थी अभी आवाज़, मैंने सुनी है। अच्छा, साइड के शीशे इसके अंदर है, रिम में टच लग रहा हो जाकर ये पत्ती की आवाज़ आई है इसके अंदर। हाँ, ये इसमें लग रहा है ना उलट पुलट होकर के। अच्छा, क्या है इसमें प्रॉब्लम? प्रॉब्लम नहीं से निकलवाना पड़ेगा, टायर बाहर निकलवा कर पंचे वाला। अच्छा ठीक है तो इसमें भी सर, पर तेज आवाज़ तो इसी में आई थी। देखो ये ऐसी आवाज़ आ जाएगी तो एक मिनट, ये देखो आवाज़ देखो। ये वाली आवाज़ तो नहीं, वो जो टक टक आ रही है ना, अंदर भी है लेकिन वो तो उधर से तो बहुत जबरदस्त। छिल आ गया और रबड़ का लगा, रबड़ का होता है उसमें डलवा दे। हाँ, यही खुल के अंदर गिरा हुआ था। अच्छा, ये गिरा हुआ है तभी आवाज़ आ रही थी। ये इसका नट होगा, पेच तो लग जाएगा ना, ये निकल के गिरा हुआ था इसमें जो आवाज़ आ रही है। ये 5 महीने से ऐसे ही गिरा पड़ा था अंदर। ये देखो, पेच है इसका, अब इसको वापस लगा देंगे। वो तो रबड़ है ना ऊपर, इसके बस इसके साथ फिक्स होना चाहिए। फिक्स है, अबे टिक गया। ठीक है, इसमें फिक्स हो गया। थोड़ा दूर भी तो रहना चाहिए। हैं? थोड़ा दूर रहना चाहिए ना टायर से। नहीं, रिम से ऐसे ही रहता है ये, ऐसे ही रहता ना। हाँ हाँ, बाहर रहेगा तो फिर टायर की रबड़ निकलेगी, टूट जाएगा। ये चिपका रहता है ना इसके साथ। तो फ्रेंड्स, मेरी सर्विस कंप्लीट हो गई है। तो टोटल जो बिल आया है वो आया है 5690 रुपीज़ का, और मैं सेटिस्फाइड हूँ सर्विस से। और इसमें जो इशू आया था वो एक इशू मैंने बताया था कि इसके टायर में टिक टिक की आवाज़ आ रही थी, और ये जब 15,000 कार चली थी उसके बाद से ही आवाज़ आ रही थी। जब मैं लद्दाख स्पीति गया था उसके बाद से आवाज़ आ रही थी, और 5,000 तक की आवाज़ आती रही। तो अब जाके पता चला कि इसमें जो है TPMS जो था अंदर गिर के टूटा हुआ था। मज़ेदार बात ये है, इसमें 2 हैं। एक तो है कि TPMS इतना रोबस्ट है कि अंदर गिरने के बाद भी वो चलता रहा और सही रीडिंग देता रहा, और अभी भी वो फिक्स कर दिया और सही रीडिंग दे रहा है। दूसरा, इस गाड़ी में 20,000 चलने के बाद भी कोई इशू नहीं आया। रीज़न ये है कि मैं गाड़ी को बहुत प्यार से चलाता हूँ, बहुत सॉफ्ट ब्रेकिंग रखता हूँ और बहुत लाइट फुट रखता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें जो भी काम हुआ है मैं आपको डिटेल में अभी आपको दिखा दूंगा कि क्या क्या इसमें काम हुआ है। और मैं सस्पेक्ट कर रहा था कि इसके डिस्क पैड्स वगैरह कुछ चेंज होंगे, ब्रेक्स में कुछ चेंज होगा, लेकिन सर्विस सेंटर ने चेक किया, उन्होंने कहा कि इसकी ब्रेक्स वगैरह की कंडीशन बहुत अच्छी है। तो मैं आपको प्राइम रीज़न बताता हूँ ब्रेक्स की कंडीशन क्यों अच्छी है, जो उन्होंने भी मुझे कन्फर्म किया। क्योंकि मैं लाइट फुट गाड़ी चलाता हूँ और बहुत सॉफ्ट में ब्रेकिंग रखता हूँ इस गाड़ी में, और बहुत ही रिग्रेस ब्रेकिंग नहीं यूज़ करता। तो इस वजह से ब्रेक पैड्स की कंडीशन बहुत अच्छी है। तो सर्विस सेंटर वालों ने भी अप्रिशिएट किया कि आपकी जो ब्रेक पैड्स वगैरह की कंडीशन अच्छी है। 20,000 गाड़ी चल गई है ऑलमोस्ट। तो जनरली वो कहते हैं कि लोगों की जो
ब्रेक पैच वगैरह है जल्दी चेंज करने पड़ते हैं, 10,000 के बाद वो चेंज करने की नौबत आ जाती है, लेकिन आपकी कंडीशन अच्छी। तो कहने का मतलब ये है कि गाड़ी अगर आप लाइट फुट चलाते हो तो उसमें आपको बहुत तरह के फ़ायदे होते हैं। और मैं आज ये कंफर्म कर रहा हूँ कि मेरी कार ऑलमोस्ट 20,000 किलोमीटर चल गई है और अभी तक गाड़ी में कोई इशू मुझे 20,000 तक नहीं मिला है। लास्ट सर्विस में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे डोर के आसपास कुछ आवाज़ आ रही थी, वो उन्होंने एक नट टाइट किया और आवाज़ आ गई। तो कहने का मतलब ये है कि गाड़ी को अगर आप प्यार से चलाओगे, अच्छे से मेंटेन करोगे, तो गाड़ी भी आपको वैसा ही रिस्पॉन्ड देगी। तो सर्विस हो गई है इसकी 3rd फ्री सर्विस हो गई है, 20,000 गाड़ी चल गई है। तो बस अब मैं एंजॉय करता हूँ आगे। और तो फ्रेंड्स बने रहिए मेरे चैनल के साथ, आपके लिए लाता रहूँगा और वीडियोज़ ऐसे ही। और बाय एंड हैव अ सेफ ड्राइविंग।